बारिश की रात की कहानी। बहुत समय पहले की बात है। एक घना जंगल था जिसके किनारे पर एक छोटा सा गांव बसा हुआ था। गांव का नाम था रामपुर। इस गांव में एक बुजुर्ग दादी माँ रहती थी जिनका नाम था सुमित्रा देवी। वे बहुत ही प्यारी और समझदार थीं। गांव के सारे बच्चे उन्हें बहुत पसंद करते थे क्योंकि वे बहुत अच्छी अच्छी कहानियां सुनाया करती थी। लेकिन सबसे ज्यादा उन्हें उनकी पोती रिया से लगाव था। उस दिन आसमान में काले बादल छाए हुए थे और ठंडी हवाएं चल रही थीं। अचानक तेज बारिश शुरू हो गई। बादलों की गड़गड़ाहट और बिजली की चमक ने रात को और भी डरावना बना दिया। घर के बाहर बारिश की बूंदें टिन की छत पर टप टप गिर रही थीं। रिया डर कर दादी माँ के पास भागी और बोली, दादी माँ, बाहर कितनी भयानक बारिश हो रही है, मुझे बहुत डर लग रहा है। दादी ने मुस्कुराकर रिया को गोद में बैठा लिया और कहा, डरने की क्या बात है बेटा, बारिश तो धरती माँ को नहलाने आती है। आओ, मैं तुम्हें एक बहादुर चिड़िया की कहानी सुनाती हूँ। बहादुर चिड़िया गुड़िया की कहानी। बहुत समय पहले एक घने जंगल में नन्ही सी चिड़िया रहती थी जिसका नाम था गुड़िया। वह बहुत ही चंचल और प्यारी थी। उसका घोंसला एक बड़े से पीपल के पेड़ पर था। एक दिन अचानक काले बादल घिर आए और तेज बारिश शुरू हो गई। हवा इतनी तेज चल रही थी कि बड़े बड़े पेड़ों की डालियां हिलने लगी। गुड़िया अपने घोंसले में बैठी थी। तभी उसने देखा कि पास ही एक छोटी सी गिलहरी बारिश में भीग रही थी। उसका बिल पानी से भर गया था और वह डर से कांप रही थी। गुड़िया ने सोचा, अगर मैं घोंसले में ही बैठी रहूंगी तो ये गिलहरी डूब जाएगी। मुझे कुछ करना होगा। तारांकन। गुड़िया ने अपनी छोटी सी चोंच से पास के पेड़ की डालियों से पत्ते तोड़े। उसने पत्तों को जोड़कर एक छोटी सी नाव बना दी और गिलहरी से बोली, बहन, डरो मत, इस नाव पर बैठ जाओ, मैं तुम्हें सुरक्षित जगह पर ले चलती हूँ। गिलहरी डरते डरते पत्तों की नाव पर बैठ गई। गुड़िया ने नाव को चोंच से धक्का दिया और उसे धीरे धीरे एक ऊंचे टीले तक पहुंचा दिया, जहां बारिश का पानी नहीं पहुंच पाया था। बारिश रुकने के बाद सभी जानवर गुड़िया की बहादुरी की तारीफ करने लगे। गिलहरी ने खुशी से कहा, तारांकन, अगर गुड़िया नहीं होती तो मैं तो पानी में बह जाती। तारांकन। गुड़िया मुस्कुराए और बोली, तारांकन, जो दूसरों की मदद करता है वही असली बहादुर होता है। तारांकन। कहानी से सीख। दादी माँ ने रिया से कहा, देखो बेटा, छोटी सी चिड़िया ने इतनी बड़ी हिम्मत दिखाई तो तुम क्यों नहीं कर सकती। मुश्किलें कितनी भी बड़ी क्यों न हो, हिम्मत और समझदारी से हर समस्या का हल निकल सकता है। रिया ने दादी माँ का हाथ पकड़ लिया और बोली, अब मुझे डर नहीं लग रहा दादी, मैं भी गुड़िया जैसी बहादुर बनूंगी। दादी ने रिया को गले लगा लिया और बोली, बहुत अच्छी बच्ची, अब चलो, आंखें बंद करो और मीठे सपनों में खो जाओ। रिया मुस्कुराती हुई सो गई और बारिश की रिमझिम बूंदों के साथ घर में एक सुकून भरी शांति छा गई। सीख।
हमारी असली ताकत हमारी हिम्मत और दूसरों की मदद करने की भावना में होती है। चाहे हालात कितने भी मुश्किल क्यों न हो, अगर दिल में सच्चाई और साहस हो तो हर तूफान का सामना किया जा सकता है।